આ સૈયદ પરિવારને છેલ્લા બાર વર્ષથી મદદ કરવામાં આવે છે અને આ સંસ્થા છેલ્લા બાર વર્ષથી સૈયદ પરિવારને રમઝાન માસની કિટ એઝ એ ગિફ્ટ આપે છે આ કીટમાં શરબતના બોટલ જેલી કસ્ટર્ડ પાવડર ફાલુદો ટોમેટો સોસ ચા ખાંડ લોટ દાળ ચોખા તેલના પાઉચ આખો મહિનો ચાલે તેટલું રાશન સાથે રમઝાન મહિનાની ફૂડ કીટ આપવામાં આવે છે મુસ્લિમોમાં સૈયદ પરિવારને જકાતના પૈસા ખાવા જાઈઝ નથી એટલે પાબંદી છે

ભરૂચ નવસારી અને સુરત શહેરના જરૂરતમંદ સૈયદ પરિવારને દર વર્ષે વાયએમસી ગ્રુપ દ્વારા મદદ તો કરવામાં આવે છે પરંતુ સાથે સાથે એટલું જ નહીં રમઝાન માસ સિવાય આવનાર મુસ્લિમોના દરેક તહેવારોમાં સૈયદ પરિવારને મદદ કરવામાં આવે છે અને તેમની ખિદમત કરવામાં આવે છે વાયએમસી ગ્રુપના દરેક કાર્યકર્તાઓનું એટલું જ કહેવું છે કે કોઈ પણ જાતના લાલચ વગર માત્ર દુઆ મળે અને સૈયદ પરિવારની ખિદમત થાય તે ઈરાદાથી લીલા પૈસા દ્વારા सेवा करतु से रह कर से कर रिपोर्ट इंडिया टीवी, ने ना ना कौसर की तरफ ऐसी आज तोहफा बांटा जा रहा है सैयद जादो को और हम उनके कर्मचारी हैं उनके साथ काम करते हैं पिछले 12 सालों ऐसी अप्रोक्सीमेट एक सौ सत्तर किट बांटी गई है आज और बहुत सारी दुआएं मिल रही है हमको वो असल अच्छा में जो वाई एम सी ए के अंधकारों के लिए किट क्या, क्या, में है किट में तेल है चावल है दाल है और चाय है शक्कर है फालूदा है कोको है सॉस के पैकेट है जैम है माशाल्लाह इतना सामान तो है ही रमजान का महीना तो आराम से ही गुजर जाएगा क्या कहना चाहेंगे वाई एम सी ए ग्रुप को? को ये बोलना चाहेंगे कि हम तो सिर्फ कर्मचारी है हम तो सिर्फ हेल्प कर सकते हैं लेकिन देने वाले लोग आप हैं अल्लाह ताला आपको खूब नवाजे अल्लाह ताला इसी तरह सबको हिदायत दे कि ये काम कर सके और सैयद की मदद कर सके हर साल कित देते हर साल साल देते देते हो हैं गए बार तो इतना हो चुका था कि शायद ये नहीं होता लेकिन अल्लाह का हुक्म और वनशियरों की मदद से अल्लाह ने ये पॉसिबल किया पर इस साल भी यहाँ पे ये ये प्रोग्राम हुआ आप सैयद सैदो को क्यों देते हो क्योंकि सैयद सैयदादी तो जकत नहीं ले सकते ना उनको हेल्प करने वाला कौन है आज मैं हम भी है हम थोड़ी बहुत निकालते हैं अपने वालों को हेल्प कर देते हैं लेकिन सैयद को हेल्प कौन करेगा तो ये ये करते हैं और यहां पे बहुत सारे दूसरे भी हैं लेकिन अल्लाह का करम है कि बारह सालों से हम करते आ रहे हैं और आगे भी करने की उम्मीद रखते हैं कहाँ पर रहते हो नानपुर बारह हजार क्या मिला रमजान की मास्क दे रही है बारह साल से दे रहे हैं अल्लाह बहुत कुछ है अल्लाह ने बहुत ज्यादा दिया है और के बदले और रमजान मास्ता रोजे खुलाई का बहुत कुछ दिया है का बहुत सामान दिया है अल्लाह अल्ला हर है? साल मिलता है ये बारह साल है हमको आज अभी के ऐसे उम्मीद नहीं थी कि अभी के को नहीं मिलेगा अपन अल्लाह ने बहुत जरिया और बंदे को अल्लाह ने ये पहुँचा दिया है बस अल्लाह इसका अजर देने वाला हैं और अल्लाह सबको ऐसा मिला और ज्यादा ग्रुप का ज्यादा इनका कर अल्लाह अल्लाह इससे ज़्यादा और करेंगे अल्लाह और ज़्यादा सब कुछ और, और आगे रोज़ी में बढ़ते और सबको तो तो मोहब्बत दे और देते रहे हर साल और ज्यादा से ज्यादा गुप्त बनता रहे माशा मेरा नाम श्रीफाक निज़ामुद्दीन है यहाँ सूरत आज वाई एम की तरफ से ये सैदों के लिए लाला किड का आयोजन जो किया हुआ है जो काफ़ी 10 से 12 सालों से ये वर्कआउट सूरत में हो रहा है और बहुत ही बेहतरीन रिश्त है और बहुत ही इज्जत और अफजाई के साथ इस किट को दिया जाता है हर साल और साल में इनके तीन से चार प्रोग्राम होते रहते हैं आगे लॉकडाउन के टाइम पर भी इन्होंने काफ़ी सैदादों की मदद की थी इसके अंदर सभी सैदादों ने उसको अप्रिसिएट भी किया था अलहमद लाहमद अलहम्दुल आज भी आप देख रहे हो तो 170 जैसे सादाद फैमिली को इन्होंने कवर किया हुआ है सूरत की भरूच की नवसारी की जगह जगह से लोग यहाँ पे आए हैं और बखूबी बहुत ही इज्जत के साथ यहाँ की दी जा रही है और हम उम्मीद करते हैं कि ये सद का इजारिया बायामत तक जारी रहे इसी हम दुआ भी देते हैं इन्हें कि ये और आज वन सेवेंटी लोगों फैमिली को कवर किया है आगे इन शाला इससे ज़्यादा और फैमिली को कवर कर सके ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सैयद सैदों को इसकी मदद पहुँच सके ये वाई यूके की तरफ से ये संस्था जो अपनी सेवा दे रही है जो अपनी खिदमत को अंजाम दे रही है जो एक कीट का वितरण का प्रोग्राम जो स्टार्ट हुआ तो हमारी टीम फौरन इसके खिदमत देने के लिए तैयार हो गए जैसे कि मोइन बापू है मारूफ भाई पटेल है मुनाफ़ भाई है इकबाल बापू है और दिगर अफजल भाई इसमाइल भाई इमरान भाई काफ़ी लोग इसके साथ खिदमत देने के लिए फ़ौर एक लब्बे के ऊपर आ गए और इस खिदमत को आप देखते हुए आप देख रहे हो नज़ारा के काफ़ी अच्छी तरह से उसको खिदमत का अंजाम दे रहे हैं और काफ़ी सहूलतों के साथ आराम के साथ किसी को तकलीफ नहीं हो रही है इस तरह से किट बांटी जा रही है किट के अंदर रमज़ान के अंदर जो उपयोग होती है जैसे कि खजूर है शरबत है कस्टर्ड है दाल है चावल है आटा है शक्कर है तेल है ये तेल भी काफी मात्रा में दिया हुआ है कि शाला पूरा महीना वो यूज कर सकेंगे इससे पूरी किट बना के दी जाएगी मेरा नाम आरूफ पटेल है मैं यहाँ वरियाली बाजार पॉलिस के पास रहता हूँ वाई एम सी यू ग्रुप आज बारह बरस से सूरत में खिदमत अंजाम कर रहा है और ख़ास करके खुश खबरी ये है कि सादातों को लीला की रकम से उनको कीट दी जा रही है सूरत में ऐसी काफ़ी संस्था है ट्रस्ट है सब अपने अपने हिसाब से सब डोनेट करते हैं लेकिन सैयदों को शादातों को लीला लीला रकम देना बहुत बड़ी बात है अलहमदुल्ला वाई एम सी यू के ग्रुप

हमारे घर में चलता भी अच्छा है सबको मदद मिलती है हर साल मिलती है शरबत के बैटल घास जाम सोस तुम्हारा आटा बेसन चावल हर चीज मिलती है वाईमसी अलहमदल वाई एम सी की मदद हमारे को बहुत खुश करती है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह उनको भी अल्लाह ताला उनको अच्छे खुश रखे और हर आने वाली आपत बलाओं से बचावे और हमारी दुआएं उनके साथ हमेशा के लिए